લોકડાઉન બાદ સુરતની ઓળખાત એવી રીતે ટેક્સટાઇલ ઇન્ડસ્ટ્રીઝ પડી ભાંગી હતી ત્યારે અનલોક બાદ ફરી ટેક્સટાઇલ ઇન્ડસ્ટ્રીઝ જેમ તેમ પાટે હતી ત્યાં ફરી તેમક્રમણ વધતા ટેક્સટાઇલનો કારોબાર ફરી મંદ પડ્યો છે ત્યારે જોઈએ દિવાળી બાદ સુરતના ટેક્સટાઇલ બજાર સાથે સંકળાયેલા લોકો શું કહે છે ડાયમંડ અને ટેક્સટાઇલ સિટી તરીકે જાણીશું છે ખાસ કરીને આપણે ટેક્સટાઇલની વાત કરીએ તો કોરોના કાળમાં ટેક્સટાઇલ ઇન્ડસ્ટ્રીઝ બંધ થવાથી અનેક લોકો પરેશાન થયા હતા હજારો મજદૂરો છે તેઓએ અહીંથી હિજરત કરી હતી અને હાલ જ્યારે ફરી જેમ તેમ ટેક્સટાઇલ ઇન્ડસ્ટ્રી શરૂ થઈ હતી કે ફરી કોરોના સંક્રમણ વધતાં ક્યાંક ને ક્યાંક ટેક્સટાઇલ પર ફરી બ્રેક લાગી છે આ અંતર્ગત આપણે ટેક્સટાઇલ એસોસિએશનના જે સંકળાયેલા લોકો છે એમની સાથે વાત કરીશું છે આપણી સાથે છે રંગનાથ શારદા છે ટેક્સટાઇલ એસોસિએશનના એમની સાથે વાત કરીએ શારદાજી ફિરસે જો કોરોના કા સંક્રમણ શરૂ હોવા હે टेक्सटाइल इंडस्ट्री सूरत की कितनी प्रभावित हुई है देखिए दीपावली की जो सीजन हमने कवर की उससे व्यापारियों को एक नया जीवनदान मिला अच्छी सीजन चली दीपावली की हमने साठ परसेंट हमने कवर की और व्यापारियों के बाद जो भी डेड स्टॉप पड़ा वो भी निकल गया उसके चलते वर्तमान की जो सीजन है क्रिसमस है पोंगल है और शादी ब्याह की सीजन है उसकी तैयारी हमने दीपावली की सीजन के साथ साथ ही हमने कर ली लेकिन जैसे ही दीपावली के बाद में कोरोना संक्रमण का फिर से ये विस्फोट हुआ उसके बाद गुजरात सरकार की गाइडलाइन जैसे कि रात्रि कालीन कर्फ्यू लग गया तो उसका इफेक्ट काफ़ी हुआ और साथ में हमारी एस ने भी एक नया नियम लागू किया कि बाहर गाँव से जो भी व्यापारी चाहे खरीदी पे आए या व्यापारी श्रमिक आए उसको कोरोना टेस्ट से गुजरना होगा ये जैसे ही खबर फैली तो सभी सभी व्यापारी वगैरह जिन्होंने बाहर गाँव से आने वाले हैं उन लोगों ने अपनी टिकटें कैंसिल करानी शुरू कर दी अभी वर्तमान में जो भी हमें ऑर्डर मिले हैं वो ऑनलाइन ऑर्डर मिले हैं और ऑनलाइन ऑर्डर हमें जो जैसे पोंगल का जो व्यापार होता है पिछले साल जैसे एक हज़ार करोड़ का कारोबार खाली पोंगल का कारोबार था अभी हम लगता है कि इस कारोबार को हम पचास परसेंट गौर कर पाएंगे रही बात शादी ब्याह शादी ब्याह में सो की लिमिटेशन कर दी उसका भी काफ़ी इफेक्ट आया है ग्राहकी के ऊपर तो कुल मिला कि ये जो हमारी वर्तमान सीजने हैं ये हम पचास परसेंट ही अचीव कर पाएंगे रंगना जी खास करके बात की जाए तो जिस तरह से जैसे तैसे पटरी पर गाड़ी आई थी वापस से संक्रमण बढ़ा किस तरह का प्रिकॉशन अभी मार्केट में लिए जा रहा है और आप लोगों ने क्या कुछ मांग की है जो तंत्र से कि व्यापार फिर से खुल सके या इस तरह की कुछ मांग की है देखिए तंत्र से तो हमने ये बोला है कि, कि जो भी व्यापारी बाहर गाँव से आवे अब उनका कोरोना टेस्ट होने के बाद उनको कोई तकलीफ नहीं आवे रही बात जो श्रमिक है हमारे उनको ज़्यादा परेशान नहीं करना पड़े कोई भी तकलीफ है हम हम ध्यान रखेंगे सैनिटाइज करना वगैरह मास्क लगाना जो कंपलसरी है मास्क कोई नहीं लगाता हम उसको गाइड भी करते हैं सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी करते हैं लेकिन साथ में हमें व्यापार भी करना है तो हमें उन तंत्र को बोला हमें कोई भी तकलीफ आएगी हम आप लोगों को बोलेंगे आपको उसमें सुधार करना है लेकिन हम आपके साथ हैं चोकसपण तंत्र नी पड़खे टेक्सटाइल ना व्यापारी हो वहाँ पर हाल फटको पड़ी रहे हो फरी संक्रमण वत्ता જે બહારથી વેપારીઓ આવતા હતા તેઓ નથી આવતા તેમને ટેસ્ટ કરવાનું ફરજિયાત કહેવાતા હવે તેના પર બ્રેક લાગી છે અને તેના કારણે ચોક્કસથી સુરતની જે ટેક્સટાઇલ ઇન્ડસ્ટ્રી છે તે પ્રભાવિત ફરી દેખાઈ રહી છે કેમેરામેન અલમાસ સાથે કાદીર શેખ સુરત